We are trying to hit gluteus minimus. हेलो दोस्तों, आज हमारे साथ आए हुए हैं एक पेशेंट जिनका कमर में दर्द है। हम जान लेते हैं कितना दिन से हो रहा है, कितना दर्द है। কত দিনের থেকে ব্যথাটা হচ্ছিল আপনার? ব্যথাটা আরম্ভ হয়েছিল 2 বছর থেকে। 2 বছর? আচ্ছা। আর কিভাবে হয়েছিল আরম্ভ? হঠাৎ করে আস্তে আস্তে কি কাজ করতে, সেরকম কিছু স্পেসিফিক্স? না, কাজ আমি কম্পিউটারে কাজ করতাম তো। হ্যাঁ হ্যাঁ। তা ওইখান থেকেও হতে পারে। আবার আমি একবার আমার ইয়েতে প্রথমে পড়ে যাই। হ্যাঁ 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 হ্যাঁ, তারপর থেকে হয়েছে কি ওটা সেটা ঠিক বুঝতে পারছেন না। আসলে इधर দুটো হতে পারে। एक वो बता रहे हैं कि कंप्यूटर में काम है उनका ज़्यादातर, तो बैठ के काम करना पड़ता है, तो इतना देर तक बैठते हैं, 9 घंटा 10 घंटा बैठते बैठते भी हो सकता है, या एक बार गिर भी गए थे उसके साथ भी हो सकता है। तो क्या वजह है वो ठीक से बोल नहीं पा रहे हैं, मगर 2 साल से भुगत रहे। কত ব্যথা বলবেন এমনি যখন আপনার এখন যে এসেছিলেন আমার কাছে, কত ব্যথা? 9-10 बार। तो 10 में से उनका 9 के करीब उनका दर्द है, और हम देख लेते हैं, जान लेते हैं कहाँ पे दर्द है। একটু উঠে দাঁড়াবেন এদিকে, একটু আমরা ঘুরে যাই। এই দুটো যে জায়গা, এই দুটোতে, তাই তো? ये दोनों जगह में ये जो डिम्पल बोला जाता है, 1 और 2, राइट या लेफ्ट, ये 2 जगह पे उनका सबसे दर्द है। और साइड से हल्का हल्का यहाँ तक रेडिएशन भी होता है, यानी यहाँ से पैर में दर्द जाता है। तो हम थोड़ा सा इसका डायग्नोस्टिक्स कर लेते हैं, टेस्ट, उसके बाद ट्रीटमेंट करेंगे। दोनों एसआई जॉइंट में टेंडरनेस है, यानी पेन ऑन प्रेशर है। अभी हम देख लेते हैं उनका पैर कितना উঠता है। আপনি আগে বাঁ পাটা তুলবেন, তারপরে ডান পাটা, ঠিক আছে? হ্যাঁ, যতটা তুলতে পারছেন ব্যথা ছাড়া ততটাই তুলবেন। আচ্ছা, ঠিক আছে। তো यहाँ तक आ रहा है, उसके बाद दर्द चालू हो रहा है बाएं पैर का। ডান দিকের পাটাকে তুলবেন, ডান দিকের পাটাকে, हाँ एतटा। तो बायां पैर थोड़ा सा ज़्यादा उठ रहा है, दाहिना पैर थोड़ा सा कम उठ रहा है। उसके बाद उनका दर्द चालू हो रहा है दोनों डिम्पल में। ठीक है, तो हम अभी ट्रीटमेंट चालू करते हैं। पहले हम थोड़ा सा रिलीज़ कर देते हैं एसआई जॉइंट, उसके बाद हम एडजस्टमेंट्स, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट करेंगे। हम थोड़ा सा कुछ समय लेंगे इसको रिलीज़ करने के लिए, ताकि मसल्स अगर जब रिलीज़ हो जाए, क्योंकि टेंशन में रहता है, खड़ा रहते हैं वो या बैठते हैं, तो ये सब मसल्स टेंस हो जाते हैं। तो उसको रिलैक्स करने में हमको ये मदद मिलता है, ताकि वो हम थोड़ा सा सेट अच्छा से कर पाए। उनका आप अगर देखे थे कि दाहिना साइड जब उल्टा थे, कम उठ रहा था, तो हम थोड़ा सा सोआस मसल रिलीज़ करेंगे। वो पेट के हैं, तो पेट में सोआस मसल रिलीज़ करके देखते हैं उसमें कोई असर पड़ता है या नहीं। আপনার পাটাকে আমার পেটের উপরে ছেড়ে দেবেন, হালকা, একদম রিল্যাক্স, যতটা রিল্যাক্স করতে পারেন। সো রাইট নাও উই আর ট্রাইং টু রিলিজ সোয়াস। psoas मसल इज़ डीप विद इन द एब्डोमिनल कैविटी। वो एब्डोमेन या पेट के बहुत अंदर है, एकदम स्पाइन के सामने है। तो हमको पूरा ऑर्गन्स को हटा के साइड से जाना पड़ता है। उसमें रेक्टस एब्डोमिनस मसल, यानी जो 6 पैक्स 8 पैक्स मसल होता है, उसका साइड से जाना पड़ता है। उसको रिलीज़ करने के लिए हम वहाँ पे थोड़ा रुकेंगे, ताकि वो रिलीज़ हो जाए, और देखेंगे उनका दर्द सेम है या नहीं, और पैर ढंग से उठ पा रहा है या नहीं। आगे এই পাটা, বাঁ পাটা उठाবেন, এবার ডান পাটা उठाবেন। तो ये बायां पैर है, अभी दाहिना पैर हम देखेंगे। दाहिना पैर लगभग सेम हो गया। पहले तो ये कम था, आपको ये शायद याद होगा। तो हमको अभी इसको सेट करना है, सेट करके देखेंगे अभी कितना दर्द है क्या नहीं है। ডান, দারুণ। উপর হয়ে আবার শুন, আবার বাঁ পাটা তুলুন যতটা পারছেন। देख रहे हैं उनका बायां पैर भी ज़्यादा उठ रहा है। अच्छा, बाँ पाटा नामिए, डान पाटा तुलुन। फैंटास्टिक, दोनों पैर बहुत ज़्यादा उठ रहा है और सेम लेवल पे उठ रहा है। और हमको थोड़ा सा काम बाकी है, क्योंकि उनका रेडिएशन ठीक है।
रेडिएशन हो रहा था, तो उसके लिए हम थोड़ा सा इसका रिलीज करने का कोशिश करेंगे। सो वी विल ट्राई टू रिलीज द पायरिफॉर्मिस मसल। हम पायरिफॉर्मिस मसल को, ये आपको पता होगा, ये मसल नस जो है ये बहुत डीप रहता है, डीप ग्लूटियल मसल ग्रुप के अंदर में पड़ता है, तो उसको थोड़ा सा डिफरेंट वेटेज हैमर देके करना पड़ता है। ये सब का स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट्स है, थियोरीज है, जस्ट भी मारने से होता नहीं है जैसे आपको शायद लगता होगा, बट इसका भी प्रेशर पॉइंट्स है, कहाँ पे कैसे करना है, फाइबर अलाइनमेंट, पिनेशन एंगल, वो सब देखना पड़ता है, प्रॉक्सिमल एंड डिस्टल अटैचमेंट पॉइंट्स को देखना पड़ता है, उस हिसाब से आपको सेटिंग करना पड़ता है इसका। वी आर ट्राइंग टू हिट ग्लूटियस मिनिमास। এটা বাঁ পাটা তুলুন যতটা পারবেন, ফ্যান্টাস্টিক। ডান পাটা এবারে তুলুন, इट इज क्रॉसिंग माई हैंड। तो इनफैक्ट डाइना पैड जो कम हो रहा था बायां पैड से, वो अभी ज़्यादा उठ रहा है बायां पैड। सामने दिखे झुकुन, एमनीते झुकबेन ना, ही इज़ नॉट, ये इनको हम बोला गया है आगे झुकना मना है, बट देखने के लिए हम थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट के लिए टेस्ट के तौर पे वो अभी सामने झुकेंगे और अपनी फील करे देखुन किरकम की आछे व्यथा, आदौ आछे कि ना। चलो, हाँ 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 हाँ, বাবা, एक तो एकदम नीचे চলে যাচ্ছেন, উল্টো নিচে পুরা চলা जा रहा है, कोई কিছু অসুবিধা হচ্ছে না, হালকা একটু টান যদি পড়ে সেইটুকু টান। ফ্যান্টাস্টিক, কাইন্ডলি বসবেন। तो उनको अभी एक्सरसाइज दिया जाएगा, करेक्टिव पॉस्चुरल एक्सरसाइजेस हम उनको अमेरिका में बोला जाता है। तो हम अकॉर्डिंग टू ACSM गाइडलाइंस, अमेरिकन कॉलेज ऑफ स्पोर्ट्स मेडिसिन गाइडलाइंस, उनका एक्सरसाइज करेक्टिव एक्सरसाइजेस बताएंगे, स्टेबिलाइजेशन प्रोग्राम बताएंगे। আপনার এখন বলতে গেলে 9 যদি থাকতো আগে, এখন কত ব্যথা আছে? 3 मतन আছে। अच्छा, उनका जो अभी दर्द है पहले 9 था 10 में से, और अभी 3 है 10 में। हम अभी थोड़ा सा उनको और भी थोड़ा सा ट्रीटमेंट बाकी है, एक्सरसाइज के तौर पे एक्सरसाइज करेंगे तो ये 3 जो पेन है वो भी कम हो जाएगा। सो अगेन दर्शकों, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट एंड डू शेयर द वीडियो। हमारा जो भी कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल एड्रेसेस है, व्हाट्सएप नंबर है, सब डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप डिस्क्रिप्शन क्लिक कीजिए, हमारा नंबर सब कॉन्टैक्ट लोकेशंस वगैरह मिल जाएगा आपको। आप बेझिझक हमको जितना जल्दी हो सके फ़ोन करके आ जाइए, ताकि आपका जो पेन है, दर्द है, जिसके लिए आप मतलब काम काज, निजी ज़िंदगी का जो काम काज है वो कर नहीं पा रहे, वो जल्दी से हट जाए, और आपका सुविधा के लिए हम हम आपका तुरंत दर्द निवारण कर सकते हैं। थैंक यू सो मच। आपसे फिर से मुलाकात हो जाएगी। ओके, टेक केयर, बाय।